and speed. We know the relation between distance and speed is distance is speed into time, or you can say speed is distance upon time. Now first problem, it says a train covered a certain distance at a uniform speed. If the train would have been 10 km per hour faster, it would have taken 2 hours less for the journey. And if the train was slower by 10 km per hour, it would have taken 3 hours more for the scheduled time. Find the distance covered by the train. So in order to find out the distance, what you need? Speed and time, which are required. So इसके लिए हमने क्या किया, सबसे पहले usual speed हम consider कर लेते हैं train की, x kilometer per hour, और usual time जो उसको normal time लगता है train को, वही distance cover करने के लिए वो हम ले रहे हैं y kilometer per hour. So in this case usual speed I am taking x kilometer per hour, time is y hours, so distance हो जाएगा हमारा speed into time, so x y kilometers. ठीक है. अब first case में वो क्या कह रहा है, if the train would have been 10 किलोमीटर पर आवर फास्टर, 10 किलोमीटर पर आवर फास्टर. अब ट्रेन की स्पीड ज्यादा है तो ऑब्वियसली उसको टाइम कम लगेगा उस केस में. अब स्पीड कितनी ज्यादा है, 10 किलोमीटर पर आवर, तो फर्स्ट केस में स्पीड हो गई हमारी x प्लस 10. इट वुड हैव टेकन 2 आवर्स लेस, तो स्पीड ज्यादा है तो ऑब्वियसली टाइम कम लगेगा. टाइम यहाँ पर 2 आवर्स कम लग रहा है, तो टाइम इस केस में हो जाएगा y माइनस 2. अब यहां से आपको यहां पर जाना है, डेस्टिनेशन फिक्स है, स्टार्टिंग पॉइंट फिक्स है, यहां से यहां पर जाना है. आप कितनी भी स्पीड से जाओ, कितना भी टाइम लो, डिस्टेंस तो वही रहेगा. सो इस केस में भी डिस्टेंस हमारा होगा एक्स वाई, जो कि होगा इन दोनों के प्रोडक्ट के इक्वल. सो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन वी कैन से द प्रोडक्ट ऑफ speed and time is distance, so we get the equation x plus 10 into y minus 2 is equal to xy. Now solving this we get xy minus 2x plus 10y minus 20 is equal to xy. xy gets cancelled on both sides, we get minus 2x plus 10y is equal to 20. Further dividing throughout by 2, we get minus x plus 5y is equal to 10. So this gives us first equation. Now let us consider second case. उस केस में क्या कह रहा है वो, and if the train were slower by 10 किलोमीटर पर आ, अगर ट्रेन की स्पीड कम है 10 किलोमीटर पर आ, तो उस केस में स्पीड कितनी हो जाएगी, यूजुअल स्पीड हमारी x है, उससे 10 किलोमीटर कम, यानी कि x माइनस 10 किलोमीटर पर आ. इट वुड हैव टेकन 3 आवर्स मोर, ऑब्वियसली स्पीड कम हुई है तो इस डिस्टेंस को कवर करने के लिए आपको ज्यादा टाइम लगेगा. सो इस केस में कितना ज्यादा टाइम लग रहा है, 3 आवर्स. यूजुअल टाइम y है तो 3 आवर्स ज्यादा हो जाएगा, यानी कि टाइम हो जाएगा y प्लस 3. अब सेम जर्नी है तो डिस्टेंस भी सेम रहेगा, डिस्टेंस एक्स वाई किलोमीटर. नाउ इन दिस केस दिस डिस्टेंस विल बी इक्वल टू प्रोडक्ट ऑफ दीज टू, सो वी गेट द सेकेंड इक्वेशन एक्स माइनस 10 इंटू y plus 3 is equal to xy from this second case. Now multiplying these two we get xy plus 3x minus 10y minus 30 is equal to xy. xy gets cancelled, we get 3x minus 10y is equal to 30. This gives you second equation. Now in order to solve these two equations, let's check first and second equation. फर्स्ट इक्वेशन में है हमारे पास माइनस एक्स प्लस 5y, यहाँ पर है 3x माइनस 10y. सो आई एम मल्टीप्लाइंग फर्स्ट इक्वेशन बाय 3 एंड एडिंग सेकेंड इक्वेशन. सो मल्टीप्लाइंग इक्वेशन 1 बाय 3 एंड एडिंग इक्वेशन 2 टू इट. इसको हम 3 से मल्टीप्लाई करेंगे, आ जाएंगे हमारे पास माइनस 3x प्लस 15y is equal to 30. सेकेंड इक्वेशन है हमारी ये, दैट इज 3x माइनस 10y इज इक्वल टू 30. इफ वी एड दीज टू इक्वेशंस, सो 3x गेट्स कैंसल्ड, 15y माइनस 10y बिकम्स 5y, 30 प्लस 30 बिकम्स 60. सो फ्रॉम हियर वी गेट y इज इक्वल टू 12. नाउ पुटिंग दिस इन फर्स्ट इक्वेशन, from equation 1 we get
minus x plus 5 into 12 we get 60 is equal to 10. So x is equal to 50. So here we get the speed of the train is x kilometer per hour, so 50 kilometer per hour, and time taken is 12 hours. Now in the question, what they have asked? They have asked distance covered by the train, which is equal to xy. So distance covered is xy, which is equal to product of these two, 50 into 12. So we get here 600 kilometers. Let's take the second problem now. It says places A and B are 100 kilometers apart on a highway. Let's take this as place A, this is B, jo ki 100 kilometer distance par hai. One car starts from A and another from B at the same time. एक कार हमारी A पॉइंट से स्टार्ट कर रही है, लेट्स से किसकी स्पीड है x किलोमीटर पर आवर, और दूसरी कार B से स्टार्ट कर रही है, लेट्स अज्यूम उसकी स्पीड है y किलोमीटर पर आवर. अब वो कह रहा है इफ दे ट्रेवल इन द सेम डायरेक्शन एट डिफरेंट स्पीड्स, जो कि हमने x y ली है, दे मीट इन 5 आवर्स. यानी कि अगर वो सेम डायरेक्शन में मूव कर रही है, तो अगर ये B से कार इस डायरेक्शन में जा रही है और A भी इसी डायरेक्शन में जा रही है, तो वो 5 आवर्स के बाद मीट कर रहे हैं सेम पॉइंट पे. लेट्स टेक दैट पॉइंट इज सी. अब ये 5 आवर्स की जर्नी के बाद डिस्टेंस कवर्ड कितना होगा? अगर हम फर्स्ट केस ले रहे हैं तो स्पीड है हमारी कार स्टार्टिंग फ्रॉम ए की x किलोमीटर्स, टाइम है 5, तो डिस्टेंस हो जाएगा स्पीड इनटू टाइम 5x. ये 5x होगा यहां से लेके यहां तक, यानी कि ए सी. अब अगर इस वाली कार की बात करें तो स्पीड है इसकी y, टाइम 5 आवर्स लिया है इसने, तो डिस्टेंस हो जाएगा 5y, जो कि है ये डिस्टेंस विच इज bc. अब इनका रिलेशन अगर हम देखें, डिस्टेंस कवर्ड बाय a इज ac और डिस्टेंस कवर्ड बाय कार b इज bc, और इन दोनों का डिस्टेंस कितना है 100 किलोमीटर. यानी कि इसमें से अगर मैं ये सबट्रैक्ट कर दूं, आई गेट ab, दैट इज ac माइनस बी सी गिव्स मी ए बी. ए सी इज डिस्टेंस कवर्ड बाय कार ए विच इज 5x, बी सी इज डिस्टेंस कवर्ड बाय कार बी विच इज 5y, एंड ए बी इज ऑलरेडी गिवन टू अस 100 किलोमीटर. 5 से डिवाइड कर देंगे तो आ जाएगा x माइनस y इज इक्वल टू 20. ये आ गई हमारी फर्स्ट इक्वेशन, दिस इज अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन. Now let's consider second situation. उसमें वो क्या कह रहा है, इफ दे ट्रेवल टूवर्ड्स ईच अदर. टूवर्ड्स ईच अदर मतलब कार ए से जो स्टार्ट हो रही है वो बी की तरफ जा रही है, और बी से जो स्टार्ट हो रही है वो ए की तरफ जा रही है. दे आर मूविंग टूवर्ड्स ईच अदर, दे मीट इन 1 आवर. सो यहां से कार स्टार्ट हुई ए वाली, यहां से स्टार्ट हुई बी पॉइंट से, तो वो मीट कर रही है 1 घंटे के बाद. सपोज वो मीट करती है इस पॉइंट पे, ये सिचुएशन होगी, ये कार ए से स्टार्ट हुई, ये कार बी से स्टार्ट हुई, तो इस पॉइंट पर सपोज वो मिल रही है डी पॉइंट पर. तो इस केस में क्या होगा, ए से जो कार स्टार्ट हुई स्पीड एक्स है, टाइम 1 है, तो डिस्टेंस हो जाएगा एक्स किलोमीटर, जो कि हो जाएगा हमारा डिस्टेंस ए डी. अब बी से जो स्टार्ट हुई है उसकी स्पीड है वाई, टाइम 1 आर है, तो डिस्टेंस हो जाएगा वाई, जो कि होगा बी डी. अब ए डी और बी डी में क्या रिलेशन है, अगर मैं इन दोनों को ऐड करूं तो टोटल डिस्टेंस ए बी आ जाएगा, दैट इज ए डी प्लस बी डी इज इक्वल टू 100. यानी कि वी कैन से ए बी, सो पुटिंग द वैल्यूज, ए डी डिस्टेंस कवर्ड बाय कार फ्रॉम ए एक्स, बी डी डिस्टेंस कवर्ड बाय कार फ्रॉम बी विच इज वाई, एंड ए बी इज डिस्टेंस बिटवीन द टू पॉइंट्स ए एंड बी विच इज 100. सो दिस गिव्स मी सेकेंड इक्वेशन. Adding first and second, adding equations first and second, y cancel हो जाएगा, x plus x 2x is equal to 120, so x आ जाएगा हमारा 60. Now from equation 1, x 60 है, 60 minus y is equal to 20, तो यहां से हमारे पास y की वैल्यू आ जाएगी 40. So speed of the car
from point A is x, which is 60 km per hour, and speed of the car from B is y, which is 40 km per hour. Let's consider one more problem based on distance and speed. इसमें वो कह रहा है रूही ट्रेवल्स 300 किलोमीटर टू हर होम पार्शली बाय ट्रेन एंड पार्शली बाय बस. शी टेक्स 4 आवर्स इफ शी ट्रेवल्स 60 किलोमीटर बाय ट्रेन एंड द रिमेनिंग बाय बस, एंड इफ शी ट्रेवल्स 100 किलोमीटर बाय ट्रेन एंड द रिमेनिंग बाय बस शी टेक्स 10 मिनट्स लॉन्गर. यू हैव टू फाइंड स्पीड ऑफ द ट्रेन एंड द बस सेपरेटली. अब लेट्स कंसिडर की रूही ए पॉइंट से स्टार्ट कर रही है और बी पॉइंट पर उसका घर है जो कि 300 किलोमीटर के डिस्टेंस पर है. अब उसको ये डिस्टेंस ट्रेवल करना है, उसके लिए पहले वो ट्रेन लेती है, उसके बाद में उसको बस से ट्रेवल करना होता है. तो दो सिचुएशंस हो सकती हैं. फर्स्ट केस में वो क्या है, शी टेक्स 4 आवर्स इफ शी ट्रेवल 60 किलोमीटर बाय ट्रेन. ट्रेन की स्पीड हमने एज्यूम की है एक्स किलोमीटर पर आवर और बस की स्पीड लिए हमने वाई किलोमीटर पर आवर. तो जब वो ट्रेन फर्स्ट केस में ट्रेवल कर रही है 60 किलोमीटर बाय ट्रेन एंड रिमेनिंग बाय बस, तो 60 किलोमीटर उसने ट्रेवल किया ट्रेन से रिमेनिंग बाय बस. रिमेनिंग यानी कि कितना बच गया, टोटल है हमारा 300 में से 60 गया, 240 इज लेफ्ट. सो 240 किलोमीटर वो ट्रेवल कर रही है बस से. सो फर्स्ट केस में डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय ट्रेन इज 60 किलोमीटर एंड ट्रेवल्ड बाय बस इज 240 किलोमीटर. And then it says she takes 4 hours for the complete journey. अब जब भी हमें time combined दिया होगा तो उस केस में हम time का formula use करेंगे. Time का formula क्या होगा, distance upon speed. So time taken by journey by train यानी कि यहां से यहां तक के distance के लिए उसको कितना time लगेगा, 60 किलोमीटर distance है, speed x है, तो time हो जाएगा 60 upon x hours. और बस से जो वो डिस्टेंस ट्रेवल कर रही है उसके लिए टाइम कितना लगेगा, 240 किलोमीटर कवर करने हैं उसने विद y किलोमीटर पर आवर यानी कि 240 बाय y. अब ये टोटल टाइम जो फर्स्ट केस में लग रहा है वो हमें दिया हुआ है 4 आवर्स. सो दिस टोटल टाइम इज गिवन 4 आवर्स. सो फ्रॉम हियर वी गेट द इक्वेशन दैट इज 60 बाय x प्लस 240 बाय y इज इक्वल टू 4. Here we get the first equation. Second case में वो क्या कह रहा है, if she travels 100 किलोमीटर by train and the remaining by bus, यानी कि वो 100 किलोमीटर ट्रेन से कवर कर रही है, रिमेनिंग बाय बस. रिमेनिंग यानी कि ये वाला डिस्टेंस टोटल हमारा 300 है, 300 में से 100 उसने कवर किया ट्रेन से, कितना बच गया, 300 माइनस 100 दैट इज इक्वल टू 200 किलोमीटर, यानी कि 200 उसने कवर किया बस से. तो टाइम टेकन बाय ट्रेन जर्नी विल बी 100 बाय एक्स एंड जर्नी बाय बस इज 200 बाय वाई. टोटल टाइम इस केस में कितना कह रहा है वो, शी टेक्स 10 मिनट्स लॉन्गर. 10 मिनट्स लॉन्गर मींस पहले जितना टाइम लगा था उससे 10 मिनट्स ज्यादा, यानी कि 4 आवर्स एंड 10 मिनट्स. ये कितना हो जाएगा, यानी कि 4 आवर्स 10 मिनट्स विल बी इक्वल टू व्हाट, 4 आवर्स प्लस 10 बाय 60 आवर्स, सो दैट इज इक्वल टू 1 बाय 6 आवर. सो टेकिंग एलसीएम 24 प्लस 1 25 बाय 6 आवर्स इज टेकन फॉर द सेकेंड केस. सो यहां से हमारे पास इक्वेशन आ जाएगी 100 बाय x प्लस 200 बाय y इज इक्वल टू 25 बाय 6. दिस गिव्स अ सेकेंड इक्वेशन. Now, as you can see, these two are not linear equations, so we have to reduce them to linear equations first. So, उसके लिए हम assume करेंगे, let 1 by x is equal to u and 1 by y is equal to v. ये assume करने के बाद हमारी equations reduce हो जाएंगी, 60u plus 240 v is equal to 4. Let's mark this as third equation. और ये वाली हो जाएगी हमारे पास 100u plus 200 v is equal to 25 by 6. Further multiplying throughout by 6, हमारे पास आ जाएगा 600u plus 1200 v is equal to 25.
Let's mark this as fourth equation. अब ये थर्ड और फोर्थ इक्वेशंस को सॉल्व करने के लिए वी कैन सी 60 है हमारे पास, यहाँ पर 600 है. सो सिंपली हम थर्ड इक्वेशन को 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे और इससे सब्ट्रैक्ट कर देंगे. सो आई एम राइटिंग इन ब्रीफ, थर्ड इक्वेशन इनटू 10 वी गेट 600 यू प्लस 2400 वी इज इक्वल टू 40. नाउ वी आर सब्ट्रैक्टिंग, सो चेंजिंग साइन फॉर द सेकेंड इक्वेशन, minus, here becomes minus. This gets cancelled. 1200 minus 2400 is minus 1200 V is equal to 25 minus 40 is minus 15. So, यहां से हमारे पास V आ जाएगा minus 15 upon minus 1200. That gives you 1 by, this goes by 80. Now, putting this equation in any one of the equations, I am taking third equation. So, थर्ड इक्वेशन से हमारे पास आ जाएगा 60 u प्लस 240 इंटू 1 बाय 80 इज इक्वल टू 4. दिस गेट्स कैंसल, 0 गेट्स कैंसल्ड, 8 गेट्स कैंसल, वी गेट 3 हियर. 4 में से 3 गया 1 हो गया, यानी कि 60 u हो गया 1. फ्रॉम हियर वी गेट u इज इक्वल टू 1 बाय 60. अब u और v आ गए, हमें निकालनी है वैल्यूज x और y की. x क्या है, रेसिप्रोकल ऑफ u, यानी कि x की वैल्यू आ जाएगी 60 किलोमीटर पर आवर. और y क्या है, रेसिप्रोकल ऑफ v, सो y की वैल्यू हो जाएगी 80 किलोमीटर पर आवर. यानी कि x क्या था हमारा, स्पीड ऑफ द ट्रेन, सो स्पीड ऑफ ट्रेन इज x विच इज इक्वल टू रेसिप्रोकल ऑफ दिस 60 किलोमीटर पर आवर. एंड स्पीड ऑफ बसेस y which is equal to 80 kilometers per hour. So this table and this diagram is just for your understanding purpose. This makes your work easier, just understanding part ke liye ye sab kiya gaya hai. If you write the speed, distance, time separately, you will be able to understand how to get these equations. Main thing in the word problem is framing of equations. After that you have already done how to solve these equations. So in order to frame the correct equation, you can take help from these tables and some diagrams which I have drawn here. I hope you will be able to do any type of questions based on speed and distance using these concepts. We really hope that you liked our video as well as gained some useful info. We will continually post more and more interesting and informative videos in the upcoming future. So, please share our videos as much as possible. Hit the like button, subscribe to our channel, and don't forget to press the bell icon.